God, I love you so much, cause you make a peaceful one. God, I love you so much, cause you make a beautiful world. Beautiful world, peaceful world. Sukhadata, Santidata, mere meethe baba. बिगड़ी को बनाने वाला शिव बाबा, सुखदाता शांतिदाता मेरे मीठे बाबा, बिगड़ी को बनाने वाला शिव बाबा। गॉड आई लव यू सो मच, cause you make a peaceful world. God, I love you so much, cause you make a beautiful world. Beautiful world, peaceful world. मधुबन साकार मुरली। मीठे बच्चे, सबसे मूल सेवा है बाप की याद में रहना और दूसरों को याद दिलाना। तुम किसी को भी बाप का परिचय दे, उनका कल्याण कर सकते हो। प्रश्न, कौन सी एक छोटी सी आदत भी बहुत बड़ी अवज्ञा करा देती है, उससे बचने की युक्ति क्या है? उत्तर, अगर किसी में कुछ छिपाने की व चोरी करने की आदत है तो भी बहुत बड़ी अवज्ञा हो जाती है। कहा जाता है, कक्का चोर सो लक्का चोर। लोभ के बस भूख लगी तो छिपा कर बिना पूछे खा लेना, चोरी कर लेना, यह बहुत खराब आदत है। इस आदत से बचने के लिए ब्रह्मा बाप समान त्रष्टि बनो। जो भी ऐसी आदतें हैं वह बाप को सच सच सुना दो। धारणा एक में, स्थूल सेवा के साथ साथ सूक्ष्म और मूल सेवा भी करनी है। सबको बाप का परिचय देना, आत्माओं का कल्याण करना, याद की यात्रा में रहना, यह है सच्ची सेवा। इसी सेवा में बिजी रहना है, अपना समय वेस्ट नहीं करना है। दो में, सेंसिबल वन पांच विकारों रूपी भूतों पर विजय प्राप्त करनी है। चोरी व झूठ बोलने की आदत निकाल देनी है। दान में दी हुई चीज वापस नहीं लेनी है। आज के वरदान, कर्मयोगी बन हर संकल्प बोल और कर्म श्रेष्ठ बनाने वाले निरंतर योगी भव। कर्मयोगी आत्मा का हर कर्म योगयुक्त युक्तियुक्त होगा। अगर कोई भी कर्म युक्तियुक्त नहीं होता तो समझो योगयुक्त नहीं है। अगर साधारण व व्यर्थ कर्म हो जाता है तो निरंतर योग नहीं कहेंगे। कर्मयोगी अर्थात हर सेकेंड, हर संकल्प, हर बोल सदा श्रेष्ठ हो। श्रेष्ठ कर्म की निशानी है स्वयं भी संतुष्ट और दूसरे भी संतुष्ट। ऐसी आत्मा ही निरंतर योगी बनती है। स्लोगन, स्वयं प्रिय, लोकप्रिय और प्रभु प्रिय आत्मा ही वरदानी मूर्त है। ओम शांति। ओम शांति। हेवेनली गॉड फादर्स नॉलेज। स्वीट चिल्ड्रेन, द मेन सर्विस इज टू स्टे इन रिमेम्बरेंस ऑफ द फादर एंड टू रिमाइंड अदर्स। यू कैन गिव एनीवन द फादर्स इंट्रोडक्शन एंड बेनिफिट देम। क्वेश्चन, which small habit makes you very disobedient in a big way? What is the way to become safe from that? Answer, if someone has the habit of stealing something and concealing it, that is very big disobedience. It is said those who steal a straw can even steal 100,000. If someone due to greed or hunger and takes something and eats it without first asking person permission,
It is a very bad habit of stealing. In order to become free from that habit, become a trustee like Father Brahma. If you have such a habit, tell the father about it honestly. Dharana 1. Together with physical service, you also have to do subtle service, and the main service production bring benefit to souls. Stay on the pilgrimage of remembrance. This is the real service. Remain busy in this service. Do not waste your time. 2. Become sensible and gain victory over the evil spirits of the five vices. Remove the habits of stealing and telling lies. Do not take back whatever you have donated. Today's blessing. May you be a constant yogi, and as a karma yogi, make your every thought, word, and deed elevated. Every act of karma yogi soul is yogyukta and yukti yukta. If any act of yours is not yukti yukta, then you can understand that you are not yogyukta. If your acts are ordinary or wasteful, you cannot be said to be a constant yogi. A karma yogi means one whose every thought and word are constantly elevated at every second. A sign of elevated deeds is that you yourself would be content and others too would be content. Only such souls can be constant yogis. Slogan. A soul who is loved by the self, loved by people, and loved by God is said to be a blessed image. Om Shanti. Te Neva Tamsaling Satsang Sevaro Ajako Gyan Mahabani. मिठे बच्चे सबैभन्दा मुख्य सेवा हो बाबाको यादमा रहनु र अरूलाई याद दिलाउनु तिमीले कसैलाई पनि बाबाको परिचय दिएर उसको कल्याण गर्न सक्छौ प्रश्न कुन चाहिँ एउटा सानो आदतले पनि धेरै ठुलो अवज्ञा गराइदिन्छ त्यसबाट बच्ने युक्ति के हो उत्तर यदि कसैमा कुनै कुरा लुकाउने वा चोरी गर्ने आदत छ भने पनि धेरै ठुलो अवज्ञा हुन जान्छ भनिन्छ कक्का चोर सो लक्का चोर लोभवश भोक लाग्यो भने लुकाएर नसोधी खानु चोरी गर्नु यो धेरै खराब आदत हो यस आदतबाट बच्नको लागि ब्रह्मा बाबा समान निमित्त बन जति पनि आदत छन् ती बाबालाई सत्य सत्य सुनाऊ ओम शान्ति आज ज्ञान मुरलीको धारणा अब सुन्दैछौँ एकमा छ स्थूल सेवाको साथसाथै सूक्ष्म र मुख्य सेवा पनि गर्नु छ सबैलाई बाबाको परिचय दिनु आत्माहरूको कल्याण गर्नु यादको यात्रामा रहनु यो हो सच्चा सेवा यसै सेवामा व्यस्त रहनु छ आफ्नो समय व्यर्थ गुमाउनु हुँदैन दुईमा समझदार बनेर पाँच विकार रूपी भूतहरूमाथि विजय प्राप्त गर्नु छ चोरी या झुटो बोल्ने आदत निकाल्नुपर्छ दानमा दिएको चिज फिर्ता लिनु हुँदैन वरदान कर्मयोगी बनेर हर सङ्कल्प बोली र कर्म श्रेष्ठ बनाउने निरन्तर योगी भव कर्मयोगी आत्माको हर कर्मयोगयुक्त युक्तियुक्त हुन्छ यदि कुनै पनि कर्मयुक्तियुक्त हुँदैन भने सम्झ योगयुक्त छैनौ यदि साधारण वा व्यर्थ कर्म हुन्छ योगी भनिँदैन कर्मयोगी अर्थात् हर सेकेन्ड हर सङ्कल्प हर बोली सदा श्रेष्ठ होस् श्रेष्ठ कर्मको निशानी हो स्वयं पनि सन्तुष्ट र अरू पनि सन्तुष्ट यस्ता आत्मा नै निरन्तर योगी बन्छन् स्लोगन स्वयं प्रिय लोकप्रिय र प्रभु प्रिय आत्मा नै
वरदानी मूर्त हो। ओम शांति।